अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदरसा मरकज़ुल हुदा डडवाड़ा में सैलाब ज़दगान के लिए इमदाद का सिलसिला अभी भी जारी है। जो हज़रात अपनी इमदाद सैलाब ज़दगान तक पहुंचाना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन पे हमारे नंबरात दिए हुए हैं, उन पर रब्ता करके हमें कांटेक्ट करें। अगर वो हम तक सामान पहुंचाने में कासिर हैं तो इंशाअल्लाह हम उन तक ज़रूर पहुंचेंगे और उनकी जो इमदाद है वह सैलाब ज़दगान तक ज़रूर पहुंचाई जाएगी। फ़क़त वस्सलाम।